एडवांस टेक्निक ऑफ फिजियोथेरेपी बहुत एडवांस टेक्निक है। स्पोर्ट्स में हम इसका बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। ऑस्ट्रेलिया में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया एक स्पोर्ट्स की कंट्री है। रिज़ल्ट बहुत ज़बरदस्त हैं। जो एक्यूट केसेस हैं उनमें भी रिज़ल्ट बहुत अच्छे हैं और पोस्ट ऑपरेटिव केसेस में रिज़ल्ट बहुत अच्छे हैं। अगर किसी को कोई इंजरी होती है, स्पाइन से रिलेटेड प्रॉब्लम है या एंकल में स्ट्रेन है या नीज़ के जो हम टीयर हो जाते हैं, लिगामेंट्स के टीयर हैं, एसीएल टीयर है, या फुटबॉल खेलते वक्त कोई इंजरी हो गई या ऐसे भी कोई भी आपको इंजरी हो गई, पोस्ट फ्रैक्चर के रिहैबिलिटेशन में बहुत अच्छा रिजल्ट है। तो काफ़ी एडवांस टेक्निक है। मैं ड्राई नीडल का सर्टिफाइड हूँ और इसलिए मैं ड्राई नीडल थेरेपी यूज़ करता हूँ। सर के केस में लो बैक पेन है और साइटिका की प्रॉब्लम है। इनको पोस्ट ऑपरेटिव है, पहले सर्जरी भी हो चुकी है इनकी और अभी इनका हमारे पास में रिहैबिलिटेशन चल रहा है। तो अभी हमने ये ड्राई नीडल थेरेपी यूज़ करी इनके लिए और इसके रिजल्ट देखते हैं कैसा आता है कल। आप में से जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, अगर किसी को इस तरीके की कोई प्रॉब्लम हो, नेक की प्रॉब्लम हो, बैक की प्रॉब्लम हो, सर्जरी हो चुकी हो, रिलीफ नहीं मिल रहा है, हमारे पास जरूर आइए। आपको 2-3 दिन हुआ है सर को आते हुए। सर का हम फीडबैक जानना चाहते हैं। आज चौथा दिन है, थोड़ा बताइए सर अपने बारे में। मैं सचिवालय में अनुभाग अधिकारी के पद पर कार्यरत हूँ और अनुभाग सचिवालय की सीटिंग वर्क है, उसमें सीटिंग से ज़्यादा कुछ नहीं है। 2010 में मेरी ने सर्जरी की थी L1 L2 की और 10 साल बाद मुझे फिर वही प्रॉब्लम उत्पन्न हुई। को 28 दिसंबर को दिखाया, 28 दिसंबर को ही मैंने दिखाया। उन्होंने फिर मुझसे सर्जरी के लिए सलाह दी, मैंने बिल्कुल मना कर दिया। डॉक्टर साहब से जो है मेरी एक समीक्षा अधिकारी हैं, मेरे अधीनस्थ रहते हैं, मेरे पास बैठे थे तो मैंने उनको अपनी प्रॉब्लम बताई। उन्होंने डॉक्टर पुनीत चौबे का नाम लिया तो मैं उसी दिन मैं स्वयं आया यहाँ पर, क्योंकि मेरा यहाँ था। तो चौथा दिन है मेरा लगभग दर्द तो समाप्त है और L1 L5 L2 L1 L2 L5 L4 L5 और S1 की प्रॉब्लम जो है मेरी MRI रिपोर्ट में आई है। तो मैंने कई लोगों से नर्वस होकर कहा कि मैं ठीक तो हो जाऊंगा, तो बहुत लोगों ने कहा ठीक हो जाओगे। डॉक्टर साहब पहली बार दिखाया तो डॉक्टर साहब ने कहा कि आप दिल्ली और बेंगलोर में जो इलाज कराएंगे वर्ल्ड क्लास की मैं जो है ट्रीटमेंट करूंगा, बाकी ऊपर वाले के हाथ में है। जब डॉक्टर साहब खुद ऊपर वाले के हाथ की बात करें तो मैं थर थर कांपने लगा। उस समय हम खुद बैठे थे, मैंने कहा डॉक्टर साहब के हाथ में है ना कि ऊपर वाले के हाथ में है। लेकिन चौथा दिन है, मुझे लगभग 60% आराम है और मैं लोगों से यही सलाह दूंगा कि रीढ़ की सर्जरी कभी भी किसी भी व्यक्ति से मत कराइए। मैं इसका भुक्तभोगी हूं और आपको ये बता दूं, ब्लॉक प्रमुख का चुनाव मैंने पत्नी को लड़ाया था तो मेरी गाड़ी पलटी थी, थोड़ा सा मुझे जर्क आया था, तो 1 साल बाद झन्नाहट आई थी। डॉक्टर सर्जरी कर दी। मैं दर्द से परेशान था, मुझे लगा कि सर्जरी होना जरूरी है, लेकिन मुझे अब लग रहा है कि सर्जरी इसकी आवश्यकता नहीं। डॉक्टर पुनीत के लखनऊ रहते हुए मैं तो पटना जाने वाला था, सर। पटना में का भी आया था मामला, तो मैं पटना जाने वाला था, लेकिन फिर डॉक्टर पुनीत ने मुझे जो है नई जिंदगी दी। नहीं सर, कोई बात नहीं। हम इसलिए बोलते हैं कि सब तो ऊपर वाले के हाथ में है और हम किसी डॉक्टर के लिए नहीं कुछ बोलते। सब लोग अपना काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, हम अपना काम कर रहे हैं। हमें किसी डॉक्टर से और मैं आपके ट्रीटमेंट से प्रभावित होकर के मेरा बेटा ऋषिराज है, वो कक्षा 7 में था, नहीं कक्षा 5-4 में था, जब फुटबॉल खेलते समय उसका जो है पैर टूटा था। मैं डॉक्टर सौरभ अग्रवाल को दिखाया, डॉक्टर यूके जैन से अभी इलाज भी चल रहा है उसका। मैंने दिखाया, मैं प्रभावित होकर के अपने इलाज से, तो उसका ट्रीटमेंट भी चल रहा है। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर। और मैं चाहूंगा कि ये मेरा वीडियो ऑल वर्ल्ड में आपका वीडियो जाए, इसके लिए मैं आपको पूर्ण सहमति अनुमति देता हूँ। चलिए, थैंक यू सर, बहुत बढ़िया। सर ने तो डॉक्टर का नाम ले लिया, हम लोग किसी डॉक्टर का नाम नहीं लेते। सर की MRI है, देखिए इसमें भी अभी इधर भी डिस्बल्ज है और ये काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ कंडीशन है L5S1 में, और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि बेस्ट करके दें। जो भी बेस्ट हो सकेगा वो सर काम बेस्ट करके देंगे। सारे डॉक्यूमेंट्स हमारे पास हैं, सब प्रूफ है। बाकी डॉक्टरों का भी है, वो मैं नहीं शो करता हूँ, ना मैं दिखाऊंगा उसको। ठीक है, चलिए, थैंक यू सो मच। और एक चीज़ और सर, हम कोई मेडिसिन पेन के लिए स्टेरॉइड नहीं देते। नहीं, बिल्कुल आपने कहा बिना मेडिसिन के मैं ट्रीटमेंट करूंगा। कोई भी मेडिसिन लेने के लिए आपने मना किया है, इसके बावजूद भी डॉक्टर जोएल ने कुछ दवा दी थी, उसको मैं अभी ले रहा हूँ। अच्छी बात है। तो ये जो आपको एक नया अनुभव मिला, हम कोई काफी अच्छा अनुभव है, बहुत अच्छा अनुभव है। मैं चाहूंगा मेरे जितने भी परिचित हैं सब आने वाले हैं, आएंगे और जल्दी आपका ट्रीटमेंट शुरू करेंगे। और मेरे लायक कोई सेवा हो तो बताइएगा। मेडिकल एजुकेशन से लेकर मेडिकल हेल्थ में सचिवालय स्तर की मैं पुरजोर कोशिश करूंगा। कई ISO से मेरे अच्छे ताल्लुकात भी हैं, जिससे आपका अनुरोध स्वीकार करवाऊंगा, मनवाऊंगा। ठीक है, थैंक्स।
जिस समीक्षा अधिकारी की बात कर रहे हैं तो मैं हूं आशीष प्रताप।